बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं आपके लिए रेमेडी लेकर आई हूँ वो बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है, कलौंजी का तेल। कलौंजी के बारे में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कलौंजी में मौत के अलावा हर बीमारी के लिए शिफा मौजूद है। आज मैं आपको कलौंजी का तेल बनाना बताऊंगी। उसके लिए आपको मस्टर्ड ऑयल चाहिए, हाफ लीटर, और 1 टेबलस्पून आपको कलौंजी के दाने चाहिए। कलौंजी के दानों को नाइजेला सीड्स भी बोला जाता है। सबसे पहले आपने क्या करना है कि कलौंजी के दानों को थोड़ा सा ब्लेंड कर लेना है। ये देखें, कलौंजी के दाने जो है मैंने ब्लेंड कर लिए हैं। जस्ट 30 सेकेंड्स के लिए आपने ब्लेंड करने हैं। अब आपने पैन के अंदर सरसों का तेल डालना है और इसको पकने रख देना है। जब आपके पास तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो आपने इसके अंदर कलौंजी के दाने डाल देने हैं। ये देखें, मैंने पैन के अंदर कलौंजी के दाने डाल दिए हैं। अब मैं इसे 2 से 3 घंटे के लिए लो फ्लेम पे पकने रख दूंगी। आपने फ्लेम हाई नहीं करना, वरना कलौंजी के दाने बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं। ये देखें, कलौंजी का तेल आपके पास तैयार है। अब आपने इसको ठंडा करके बोतल में डाल देना है। तेल ठंडा हो गया है। अब आप इसको बोतल में डालें, लेकिन आपने कलौंजी के दाने तेल में से नहीं निकालने। ये बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। बच्चों को ठंड और खांसी से बचाने के लिए ये तेल बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा बड़े भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों के गले, सीने और कमर पर इस तेल की रोज़ाना मालिश करें, इंशाल्लाह बच्चे को फ़ायदा होगा। जैसा कि आजकल कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, आप इस तेल को कोरोना के मरीज़ के गले और सीने पर मालिश करें, इंशाल्लाह कोरोना का मरीज़ ठीक हो जाएगा। इसके अलावा कोरोना के मरीज़ को 1 चुटकी कलौंजी सुबह नहार मुँह गर्म पानी के साथ दें, इंशाल्लाह जल्द से जाब हो जाएगा मरीज़। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।